हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय IBS ऑनलाइन शॉपिंग यूट्यूब चैनल। जिस तरह आप जानते हो, माय नेम इज इंद्रप्रीत सिंह। आज हम यूट्यूब चैनल पे एक बार फिर से मिलने जा रहे हैं। इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं IBS ऑनलाइन शॉपिंग में बेस्ट क्वालिटी वैक्यूम क्लीनर ऑनलाइन शॉपिंग के जरिए अपने पास कैसे मंगवा सकते हो। जेकर आपको भी बेस्ट क्वालिटी के वैक्यूम क्लीनर की जरूरत है तो ये वीडियो आपके लिए है। वीडियो में आपको टॉप 6 वैक्यूम क्लीनर दिखाने जा रहे हैं, इससे आपको चूज करने में आसानी रहेगी। आप इस वीडियो को पूरा वॉच करोगे तो फिर आपको पता चलेगा इसमें कितनी अच्छी क्वालिटी एंड लो प्राइस के वैक्यूम क्लीनर दिखाए जा रहे हैं। वीडियो के बीच में IBS ऑनलाइन शॉपिंग ने अपना व्हाट्सएप नंबर दिया है, आप मैसेज कर सकते हो, ऑर्डर भी कर सकते हो। चलो फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करने जा रहे हैं।
आपको इस वीडियो में से कोई प्रोडक्ट अच्छा लगा है तो आप ऑनलाइन शॉपिंग एंड होम डिलीवरी के जरिए अपने पास मंगवा सकते हो, फ्री शिपिंग। जेकर आप हमारे न्यू कस्टमर हो तो आप हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट कर हमें बताएं ये वीडियो आपको कैसा लगा। जब आप हमें वीडियो में कमेंट करोगे तो हमें नेक्स्ट वीडियो बनाने में मोटिवेशन मिलेगा।